پستاب رضا زما رضا دربا کانی هم نفس پوری تڑلی شما خوچی بل خامار پا خزانو بینم اخیر انسانیم سنگ غلی شما دلتا دا خاماران و خوراک التا رستا دا لرمانان و خوراک دلتا دای خوراک التا ستا دا دوزخون و خشاک دلتا دا خیط دوزخ تش گرزوم التا شستا دا دوزخون و خشاک دلوی لوی قدرتون ربا یو تمنا دا وریدی شکنا ستا دا سکنی سکنی ما خام نلوگه دا چا دا زده لوگه لیده شکنا جناب سپیکر پا دی حالاتو کی ان حالات میں جب مٹر سبزی 500 روپے کی ملتی ہو گوشت کی قیمت 1500 روپے چھوٹا گوشت 1500-1600 روپے کلو مل رہا ہے دالے سینکڑوں سے اوپر چلے گئے آلو کی قیمت غریب کی پہنچ سے دور شلجم بھی اب کھانے کے لائق نہیں رہے جناب سپیکر ایسے حالت میں جب گھی 450 روپے کا کلو ہو گیا ہے چینی 150 روپے میں مل نہیں رہی آٹے کا تھیلا 1500-1600 روپے پہ پہنچ چکا ہے سستی روٹی کا وعدہ کر کے آج روٹی 20 روپے کی مل رہی ہے جناب سپیکر پیٹرول کا وعدہ تھا کہ ہم 40 روپے میں دیں گے نواز شریف اس میں چوری کرتا ہے ہم آپ کو یہ 40 روپے میں دیں گے 60 روپے میں مہنگے بیچتے ہیں آج پیٹرول قریباً 150 روپے کا لیٹر ہو گیا ہے جناب سپیکر ایک بجلی کا یونٹ جو لوگوں کو 6 روپے میں ملتا تھا کنٹینر پہ کھڑے ہو کر کپتان صاحب کہتے تھے کہ یہ 6 روپے میں نواز شریف کی حکومت چوری کر رہی ہے ہم آپ کو 2 روپے کا یونٹ دیں گے 3.5 سال گزر گئے ان کی حکومت کو مرکز میں خیبر پختونخوا میں ان کا 9 سال ہے اور بجلی کا یونٹ 30 روپے کا ہو چکا ہے اچھا اب 2 روپے مزید بڑھا دیے تو 32 روپے کا ہو جائے گا لوگوں کے گھروں کے اس کے حالات یہ بن رہے لوگوں کے گھروں کی بجلیاں کاٹی جا رہی ہیں پیپل آر دے آر ناٹ ان دا پوزیشن ٹو پے دیئر الیکٹریسٹی بلز جو بل نہیں رہ سکتا ان کے میٹر کاٹے جا رہے ہیں وہ گیس جو کبھی سستی ہوا کرتی تھی امیر اور غریب کی وہ اس کا ایندھن ہوتا تھا آج گیس کے میٹر کاٹے جا رہے ہیں کیونکہ لوگ بل جمع نہیں کر سکتے کارخانے بند ہو رہے ہیں نئی انڈسٹریلائزیشن نہیں ہو رہی جو موجودہ کارخانے تھے وہ بند ہو گئے یہاں آپ صفر بازار میں جائیں سویکارنو چوک میں جائیں مینا بازار جائیں کسی بازار میں چلے جائیں آپ اپنے علاقے کے اپنے حلقے کے بازار میں چلے جائیں کوئی دکاندار آپ کو نہیں بولے گا کہ میری دکان چل رہی ہے کوئی منافع نہیں ہو رہا وہ ٹرک کا ڈرائیور جو 80,000 روپے کا کرایہ لیتا تھا آج سے 1.5-2 سال پہلے سکر تک ڈیزل کی قیمت دگنی سے تگنی ہو گئی ہے اس کا کرایہ وہی 80,000 روپے ہے لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں لوگ تنگ ہو رہے ہیں اچھا اب اس کے بعد جو نئی آفت آ رہی ہے دودھ جو بچوں کی خوراک ہے جو بیماروں کی خوراک ہے جو ہم گھروں میں معذور لوگوں کو دیتے ہیں ضعیف والدین کو پلاتے ہیں دودھ کا لیٹر 1 کلو دودھ 150 روپے کا ہونے والا ہے 150 روپے کا لیٹر جناب سپیکر وعدہ کیا کیا گیا تھا کہ نیا پاکستان بنائیں گے وعدہ کیا گیا تھا کہ ہم آپ کو 90 دنوں میں 100 دنوں میں نیا پاکستان بنا کر دیں گے آپ نے ابھی تک بغیر اس کے کہ آپ الزام لگاؤ لان تان کرو یہ چور وہ چور فلان چور کہاں ہے چور کس سیاسی لیڈر پہ آپ نے چوری ثابت کی ہے بتائیں نواز شریف پہ اگر کوئی چوری ثابت ہوئی ہو تو بتاؤ چوری تو ثابت نہیں ہوئی اس کو اقامے پہ نااہل کر کے بھیج دیا باہر یہی کیا قومی قیادت کو بدنام کرنے کے لیے ان پہ چوریوں کے الزام لگائے گئے یہ سیاست تھی یہ وہ نئے پاکستان کا ایجنڈا تھا یہی وہ لندن پلان تھا وہاں پر بیٹھ کر جناب سپیکر اگر میں یہاں ہوں تو اب اس کے بعد بجلی مزید مہنگی ہونے والی ہے اور یہ اس میں کوئی ایسا بندہ نہیں بیٹھا ہوا ہمارے حکومتی بینچز پر جو اس بات کو ڈینائی کر سکے اچھا کہتے ہیں کہ انہوں نے بجلی کے بڑے مہنگے معاہدے کیے ہیں
भाई तुम कोई सस्ता मुआवजा करो। तुम्हारी हुकूमत थी, सुबह में तुम बोलते थे कि हम 350 डैम बना रहे हैं और हमारी बिजली तैयार हो चुकी है, वो हमें नवाज शरीफ की हुकूमत इजाजत नहीं दे रही, वरना हम उसको नेशनल ग्रिड में डाल दें। डाल दो, वो बिजली किधर है, कहां पर है वो बिजली, है कोई नहीं है। सब झूठे वादे, खोखले नारे, और इस कौम को, इस कौम की नौजवान नस्ल को वरहलाया था। और भाई नहीं कर सकते थे तो झूठ क्यों बोला। और मेरा भी यही मुतालबा है कि कुछ नहीं तो इमरान खान की पुरानी तकरीरें जो कंटेनर पे खड़े होकर वो इस्लामाबाद में करते थे, वो तकरीरें जरा स्क्रीन पे चलाएं, जरा उस पर भी चलाएं, ये भी देखें, हम भी देखें और ये पूरी दुनिया देखे कि उन्होंने वादे क्या किए थे और इस कौम को, इस मुल्क को किस तरफ ले जाया जा रहा है, कहां पहुंचा दिया गया है। दो चार गाड़ियां फरोख्त करके प्राइम मिनिस्टर हाउस की, आप बोलते थे कि यहां पे नवाज शरीफ ने भैंसे पाल के रखी थी, वो नीलाम कर दी। पॉइंट स्कोरिंग, सियासी क्यादत को, मुल्क की मकबूल क्यादत को गंदा करने के लिए, उनको बदनाम करने के लिए गलीज खेल रचाया गया। अब हालात यहां पर आ गए कि इस बेरोजगारी की वजह से, महंगाई की वजह से बेरोजगारी बढ़ रही है, कारखाने बंद हो रहे हैं। वल्ला स्पीकर साहब, आप भी इस माशरे के बंदे हैं और ये सब दोस्त यहां बैठे हुए, हम इसी माशरे का हिस्से हैं। दो चार दिन पहले यहां पे सरकारी पार्टी का जलसा था, यहां चौक से मजदूरों को हजार हजार रुपए दिहाड़ी देकर अपने जलसे में लेकर गए हैं। ये इनकी परफॉर्मेंस है, लोग इनके पास जाते नहीं है, लोगों का एतमाद ये खो चुके हैं। और अब अगर मैं आऊं इस पे तो इसके असरात क्या है जनाब स्पीकर, जब चोरी बढ़ती है, जब महंगाई पैदा होती है, जब बेरोजगारी बढ़ जाती है, जब ये हद से तजावज कर जाती है, तो पता है क्या होता जनाब स्पीकर, हम इस माशरे के लोग हैं, ऐसे माशरों में जना आम हो जाता है, ऐसे माशरों में इसमें दरिया आम हो जाती है, ऐसे माशरों में फिर चोरी चकारी बढ़ जाती है, ऐसे माशरों में डकैतियां बढ़ जाती हैं। और मैं इस महंगाई को, बेरोजगारी को मैं लिंक करता हूं, आपस में रिश्ता है इसका, बड़ा अटूट रिश्ता है लॉ एंड ऑर्डर के साथ। जनाब स्पीकर, नौशेरा मेरा एक ऐसा जिला था जहां पर कभी हमने गन पॉइंट पे डकैतियां नहीं देखी थी, रॉबरीज नहीं देखी थी। जनाब स्पीकर, नौशेरा कलान में मुझे अब भी नाम याद है, मेरे जानने वाले दोस्त थे यार मोहम्मद के घर में, गन पॉइंट पर उसके बच्चों, उसकी बीवी को गन पॉइंट पे उनको किडनेप किया, उनको हरासा किया और उनके घर से सोना, तिलाई, जेवरात, पैसे सब लूट के चले गए। उसके बाद प्राचा साहब है नौशेरा कलां के, उसके घर में यही वारदात हुई। अब ये सिर्फ नौशेरा का हाल नहीं है, ये हालत पिशावर की भी है, ये सरात की भी है, ये डीआई खान में भी है, ये हजारे में भी है, ये हर जगह पे ऐसा ही कुछ हो रहा है। जनाब स्पीकर, मुझे पता आप मुझे टोकना चाह रहे हैं, अपने माइक अब डाउन कर दिया, मुझे दो मिनट दे दे, मैं वाइंड अप करता हूं, लेकिन ये बात मुझे ये बताए, अगर हम यहां नहीं करेंगे तो कहां करेंगे, किससे करेंगे? ये ईवान, ये असेंबली, ये हाउस, ये बना ही इसीलिए है कि यहां पर अवाम की मुश्किलात, उनकी तकालीफ पे बहस की जाए, उनका जिक्र किया जाए। और ये जो ट्रेजरी बेंचेस हैं, दे आर रिस्पॉन्सिबल, ये जिम्मेदार है कि ये बात का जवाब देंगे। इसका जवाब ये कभी नहीं होगा, मैं पहले से बता दूं आपको, ये जो डाका जनी हो रही है, ये चोरी चकारी हो रही है, ये बैंक लूटे जा रहे हैं, ये दुकानों से मोबाइलें उठाई जा रही हैं, ये अगवा भरे तावान की वारदातें जो बढ़ रही हैं, इसमें आपका भरपूर हिस्सा है, आप जिम्मेदार हैं। और इसका जवाब ये बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है कि आप बोले कि हमसे पहले हुकूमतों ने ज्यादा पैसों पर महंगे उन्होंने मुआवजे किए थे, उनकी कारस्थानियां ये थी, उन्होंने लोन लिए थे। हमें पता है नवाज शरीफ की हुकूमत जब खत्म हुई इस मुल्क में $27,000 का कर्जा था और आज 45,000 से तजावज कर गया, कहां गया वो पैसा, वो जो इतना लोन आपने लिया वो किधर लगाया है। हमें तो समझ नहीं आ रही
कि पैसे जाकर रहे, लोन लिए जा रहे, कर्जों पे कर्जे, महंगे दामों। क्या ये दूसरों को चोर कहते हैं? इनको शर्म नहीं आती, इनको कोई इस बात का ख्याल नहीं आता। पैनाडॉल की गोली एक पल था 80 रुपए का हो गया जनाब स्पीकर, 80 रुपए का हो गया है, ये 10 रुपए का मिलता था। शुगर के मरीजों की दवाई वो जनाब स्पीकर 500 रुपए से, बड़ी मामूली दवाई, वो तजावज कर गई है। आप देखें बाकी दवाइयों की कीमतों में हजार हजार गुना इजाफा हो गया है। कैंसर के मरीज ताप रहे हैं, उनको दवाई नहीं मिलती। कौन सा वतन कार्ड, कौन सा ये सेहत कार्ड आपने उस पर, अपनी वतन कार्डों की भी हालत कुछ और है। कोई मुझसे उस पर डिबेट करे तो मैं आपको बताऊं कि उसमें मनपसंद लोगों को डालकर, मनपसंद लोगों के अस्पतालों को शामिल करके उनको नवाजा जा रहा है। हमारा निजाम कहां जा रहा है जनाब स्पीकर? क्या होगा यहां पे बात करने से और महज इख्तियार वली को जवाब देने से बात खत्म नहीं होगी, कोई ठोस हल निकाले। और मैं फिर बता रहा हूं, आपके पास अगले ज्यादा कुछ ज्यादा टाइम भी नहीं है, वो महीने दो की बात रह गई है, शायद ये निजाम आपका लपेट दिया जाए और फिर ये असेंबली नहीं रहेगी, फिर नया इलेक्शन होगा। अगर आप अवामी लोग समझते हो खुद को, तो आप अवाम के जज्बात, उनके सवालात, उसका जवाब दें। और जो बाहर पब्लिक रो रही है, क्या नहीं देखते हैं आप? कल वकील आए थे असेंबली के बाहर, एहतजाज कर रहे थे, हाय हाय महंगाई। पूरी कौम, मुल्क का हर चौक, इस जिले, इस सूबे, इस मुल्क के हर चौक में हाय महंगाई, सब कह रहे लुट रहे हैं, मर गए, फरियाद कर रहे, कोई सुनने वाला है? नहीं। क्या हो रहा है? गवर्नर हाउस के लिए नई गाड़ियां खरीदी जा रही है, वजीर आजम हाउस की तजयन आइश पर पैसा लग रहा है, प्रेसिडेंसी पे खर्चा हो रहा है। कौन गिराएगा ये गवर्नर हाउस? वादा किया था तो इस पर बुलडोजर चलाएंगे। कौन इस सीएम हाउस को लाइब्रेरी बनाएगा? वो प्राइम मिनिस्टर हाउस जिसको आपने बताया था कि उसको हम यूनिवर्सिटी बनाएंगे, कौन बनाएगा? वो वादे, वो दावे, वो सब झूठ था, वो सब इस कौम की नौजवान नस्ल को वरगलाना था। आप तो बोलते थे, आप तो अभी तो जनाब स्पीकर इस पर एक घंटा मजीद बहस की, उसमें टाइम है, नंबर है, और आप है मेरे बाप, आपने खुद का मुझे आपने नंबर भी आखिर में दिया, मेरे बाद एक मुकर्रर आ दी है, मैं मैं एक मिनट मुझे पता आप रूल्स की बात करते हैं, इसके बाद मैं आपके रूल्स वायलेशन पे मुझे पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बोलने की इजाजत दें, मैं फिर आपके नोटिस पे लाना चाहता हूँ। क्या चीज़? मैं इनसे गुजारिश करता हूँ कि वक्त भी कम है, आपके वादे भी बड़े बुलंदो बांधते, कोहे हिमालय से ऊंचे, केटू से ऊंचे, समंदर से गहरे, उन वादों को पूरा करें। बाहर की जो कौम है, ये नौजवान नस्ल जिसको आपने वरगलाया था, वो आपसे तब्दीली और इनकलाब के बारे में कोई उम्मीद लगा बैठी थी, उनको नहीं पता कि उनकी हुकूमत कर क्या रही है, वो किस डगर पे चल पड़ी है। हालात कुछ ज्यादा बेहतर नहीं है, लोग जहर खरीद कर। थैंक यू मैडम निगत रणवीर साहबा। जनाब स्पीकर साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत इम्पॉर्टेंट एक इशू है, लेकिन मैं 3-4 मिनट से ज़्यादा बात नहीं करूँगी, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी बातें हो चुकी हैं और मैं दूसरों को भी टाइम देना चाहती हूँ कि एचान यहाँ निकला ना कर बेना